रेगिस्तान में एक प्यासा लड़का एक दिन एक घायल तोते को बचा लेता है। तोता उड़ नहीं सकता, लेकिन बोल सकता है। लड़का रोज उसे खाना खिलाता और तोता अपने पंखों से रेत हटाकर एक पानी का गड्ढा बनाने में मदद करता। कई दिन की मेहनत के बाद वहां एक छोटा तालाब बन जाता है, जहां प्यासे जानवर भी आने लगते हैं। एक दिन तेज तूफान आता है और पूरा तालाब रेत से भर जाता है। तोता चुपचाप लड़के की गोदी में आकर बैठता है और कहता है, हम फिर से शुरू करेंगे और फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं।